proceed toward the development. Because after covering this part B and C, I think very syllabus is very so I'm going to cover this part. Cleavage, little bit blast flow formation, and then embryonic fields, gastrulation, and the formation of germ layer. So a lot of questions have been asked in recent past from these portions. Okay, so I think you have a note down. Please note down all the important lines. So what you can see, can you identify this picture? This picture is related to superficial cleavage in Drosophila embryo. What is superficial cleavage? You can see in the diagram multiple nuclei, you can see, right? One nuclei, and then this is rapidly dividing within 8 seconds. You can see a lot of this is called the syncytium also. Alright, so this is the early division that occurs centrally, and this is a part of cell cycle, right? And this is up to the, this is between the 2 hours after fertilization. Within the 2 hours after fertilization, you can see the how large developments are there, and the nuclei dividing so fast that they are going to form a islands. And these islands has given a unique term. Do you know about the energids? What is the energids? These are the energids, right? Energy. These are called as the energids. So because nuclei are dividing so fast, they form a मैंने चेंज तो किया है, वॉइस तो ब्रेक नहीं होना चाहिए. सबको वॉइस ब्रेक हो रहा है? इज इट सो? लेट मी चेंज अ लिटिल बिट ना. रुक जा भाई. आई थिंक नाउ दिस इज ओके. हेलो, इज दिस ओके बेटा? हाँ, थोड़ा सा फ्लक्चुएशन हो गया था. चलो, नो प्रॉब्लम. सो नाउ वी कैन इम्प्रूव. राइट, सो दिस इज द फर्स्ट थिंग यू नो डाउन दैट व्हाट इज द एनर्जिट्स. एनर्जिट्स आर द साइटोप्लाज्मिक आइसलैंड फाउंड बाय द रैपिड है ना न्यूक्लियस डिवीजन विद इन द 2 आवर आफ्टर द फर्टिलाइजेशन. ओके, एंड दे आर मोस्टली form in the posterior portion. Okay, and then after 13 the cycle, right? These are all the cells, and you can see up to 14 cycles they have taken the picture. So each picture is depicting a cycle. Okay, so in the 13 cycles, what is happening? Oocyte membrane ingress between the nuclei to form a cellular blastoderm. This is very very important line. What is the energids and what is the cellular blastoderm? Have you noted down what is the cellular blastoderm and what is the energids? Energids means cytoplasmic island. Akshika has joined or not? Akshika, acha aagi. Okay, island, yes. So note it down, energids, and the second important term is cellular blastoderm. Right, these are the two important terms, energids. Anyone can ask in the examination, because abhi tak to nahi pucha hai. These are, aaj bahut sare naye naye term bataunga. Energids, what is the energids? These are the cytoplasmic islands. Plasmic islands, right? And what is the cellular blastoderm? Cellular blastoderm. These are the, after 13 cycle, membrane ingress within the nuclei, right? And that's why there is a special zone called as the cellular blastoderm. In the coming lecture, it will be more clear to you ki why I am talking to this, right? So all these are kind of
What is the embryology? Embryology means the study of embryo, and after the fertilization, a lot of changes going to occur. Now, this is the syncytial blastoderm of Drosophila. What do we mean by that? What is the syncytial? Syncytial means lots of nuclei. You can see this is the syncytial blastoderm, right? Syncytial blastoderm. Okay. So next question arises: if there is a large number of nuclei, so who is going to handle? So who is going to handle? Microfilament and microtubule. Who is going to handle microfilaments and microtubules? Microfilaments and microtubules. Clear? This is clear. This syncytial blastoderm and the nuclei is well handled by the two components, microfilament and microtubules. Right? Syncytial blastoderm. Note कर लो, यही सब आजकल examination में पूछ रहे हैं, fragmentary knowledge. Now you can see how there is a movement, how there is a changes in the cellular blastoderm. Alright, so this is the picture of Drosophila, cellular blastoderm, and after the 13th cycle, oocyte going to fold inward, right? And I have given it, and this is the special term, that is the cellular blastoderm, and how these are changing. You can see egg surface, mitotic spindle, cleavage ferroester, nucleus, ferrocanal, microtubules, means microfilament, microtubules are handling these nucleus, right? Okay, and inward folding is there, that's why they can be moved to the further next phase. So the formation of cellular blastoderm involves a delicate interplay between microtubules and microfilaments, right? So what in the conclusion you can say? Formation of cellular blastoderm is because of two things, microtubule as well as microfilaments, right? And what is the mid-blastular transition? Mid-blastular transition, further phase, next phase after the cellular blastoderm. Cellular blastoderm and then mid-blastular transition. This is a unique term. Why this is a unique term? After cellular blastoderm, what you can see, mid-blastular transition. Why? Because this is the accumulation of large number of transcription factor. Accumulation of large number of transcription factors. Accumulation of large number of transcription factor. Clear? This is called as the mid-blastular. Note kar liya. Kar liya note. Yes. Now next. Gastrulation. Now come to the gastrulation. What is the gastrulation? After the mid-blastular transition, the gastrulation starts. And this was asked in the CSIR ki gastrulation means what? Which is not true for the what is true for the gastrulation? So see this line very carefully. Right? What is the first movement of Drosophila gastrulation? The first movement is very important because they are asking these terms. Segregate the presumptive mesoderm, endoderm as well as ectoderm. These are the segregation. First movement of Drosophila gastrulation, segregate the presumptive mesoderm, endoderm, ectoderm. What is the presumptive mesoderm? These are the group of 1000 cells.
constituting the ventral midline of the embryo, fold inward to produce the ventral fur. Okay, so these are the group of cells and they are going to move, and furrow formation is essential, because if furrow will not form, then there will be no formation of the ventral tube within the embryo, and only ventral tube decides further differentiation between the ectoderm and endoderm. Why? Because this furrow flattened to form a layer of mesodermal tissue and ventral ectoderm. So what we are talking means, we are talking about the gastrulation. Gastrulation means either there will be two layer formation that you can see in the hydra or tenophores, or three layer formation. In the two layer formation, mesoderm is missing, right? Mesoderm is missing. While in the three layer, you can see triploblastic. Three layer is called the triploblastic. This is a mesoderm, including ectoderm, endoderm, and mesoderm. Alright, so you can see in the picture what is the presumptive mesoderm, what is the prospective mesoderm. Right now, you can see now you can see the ventral furrow. Right now, ventral furrow is the decisive factor for the further formation of mesoderm and ectoderm. Now you can see after the, this is the place, this is the deciding place. Ventral furrow is very important place. Now you can see the posterior midgut invagination, and then in this picture you can see clear distinction of head and tail. Head is the procephalon, behind that cephalic furrow, amnocerosa, and then further head is going to form the head, thorax, and abdomen. All right, so this is called the patterning. I will discuss later on, and now only I am telling about the gastrula, how the gastrula is going to form the three layer means germ band, germ layer, appearance of germ layer, ectoderm. So ectodermal cell on the surface and the mesoderm undergo convergence and extension, right? Ectodermal cell on the surface and the mesoderm undergo convergence and extension, migrating toward the ventral midline to form the germ band. The germ band is a new term. What is the germ band? This is a collection of cell along the ventral midline that include all the cell that will form the future trunk, means head. Right, so germ band is going to form the future trunk or head of the embryo. This is because of changes in the mesodermal layer. Mesoderm is going to migrate. Mesoderm is going to migrate toward ventral midline. Right, midline. ठीक है, दो पोर्शन होता है, डार्सल और वेंट्रल. एक इंटीरियर पोर्शन होता है, एक पोस्टीरियर, एंड देन डार्सल एंड वेंट्रल. ठीक है ना, तो वाई जंप बैंड इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज दिस इज की टू वेरियस मार्फोजेनेटिक फीचर. ये आपको कोई पढ़ाएगा नहीं, राइट? बहुत जल्दी जल्दी में लोग पढ़ाते हैं, तो बट दिस इज द बेसिक्स, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, की मार्फोजेनेटिक फीचर. की मार्फोजेनेटिक फीचर मीन्स ऑर्गेनोजेनेसिस, segmentation, and the segregation of marginal disc. Right, what is the morphogenetic feature? Why this germ band is important? Because in absence of this germ band, you cannot expect organogenesis, segmentation, and segregation. Jaisa ki maine abhi dikhaya tha, head, abdomen, thorax, that is the organogenesis, further segmentation, and then segregation of marginal disc. Also, this is very important, nervous system formation. How the nervous system will form? Nervous system will form from two region of ventral ectoderm. ठीक है, okay. So nervous system is going to form from two region of ventral ectoderm. अब यहाँ पे neuroblast होगा. Neuroblast will further differentiate
into neurogenic ectoderm, right? This is the part of head, of course, and Drosophila nervous system is located not dorsally, right? This is located ventrally. Note करो, जबकि dorsal neural tube कहाँ होता है? Vertebrates में. हम लोगों में कौन सा neural tube है? Dorsal. While in insect, in the Drosophila insect, you can see this nervous system. Note कर लिया. Nervous system is located ventrally. तो पहले दो तीन point आपको यहाँ मिल गए, right? Germ band is the key to morphogenetic process. What is the key morphogenetic process? पहला ऑर्गेनोजेनेसिस, बोलो मेरे साथ. सेकेंड सेगमेंटेशन, OSS. एक फार्मूला डेवलप कर सकते हो, OSS. ऑर्गेनोजेनेसिस, सेगमेंटेशन, सेग्रीगेशन, राइट. सो नाउ वेंट्रल एक्टोडर्म इज वेरी इंपॉर्टेंट. वाई? बिकॉज इन इंसेक्ट एंड ड्रोसोफिला नर्वस सिस्टम डेवलप वेंट्रली, वाई इन द वर्टेब्रेट्स ह्यूमन बींग एंड ऑल द वर्टेब्रेट्स नर्वस सिस्टम इज डेवलपिंग फ्रॉम डार्सल न्यूरल ट्यूब. दिस इज क्लियर. सो डार्सल बॉडी प्लान ऑफ ड्रोसोफिला इज द सेम इन द एम्ब्रियो, द लार्वा एंड द एडल्ट. दिस इज इंपॉर्टेंट, दिस इज इंपॉर्टेंट लाइन. हाँ जी, हाँ जी, ये नोट कर लो, क्योंकि एक एक बेसिक बन जाएगा ना. देन एम्ब्रियोलॉजी इज नॉट सो टफ बिकॉज यू आर एबल टू डिकोड ईच एंड एवरीथिंग. हो गया बेटा, चलो थैंक यू सो मच. तो पता नहीं, कुछ बच्चे हैं ज्वाइन ही नहीं कर पा रहे हैं. आई डोंट नो व्हाट हैपेंड. उनका नेट ही वीक होगा मे बी, तो यही रीजन हो सकता है. चलो व्हाट कैन आई डू. सो जनरल बॉडी प्लान ऑफ ड्रोसोफिला इज द सेम, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है. इज दिस सेम इन द एम्ब्रियो, लार्वा एंड एडल्ट? यस. जनरल बॉडी प्लान ऑफ द ड्रोसोफिला इज द सेम इन द एम्ब्रियो, लार्वा एंड एडल्ट, बिकॉज ईच हैज अ डिस्टिंक्ट हेड, डिस्टिंक्ट टेल, एंड बीच में क्या होगा? रिपीटिंग सेगमेंटल यूनिट्स. क्लियर है? ऑल द प्लान आर सेम. एम्ब्रियो, लार्वा, एम्ब्रियो में ही पैटर्निंग हो जाती है ना. हेड फॉर्म में हो जाएगा, टेल फॉर्म हो जाएगा, सेगमेंटेशन हो जाएगी, जैसे मैंने दिखाया था. So that's why they are developing up to the adult. There is no change. Okay. So already you know this. I think three of these segments form the thorax, right? While another eight segments form the abdomen. ये note कर लो. तीन segments से बनेगा thorax. Three will develop into the thorax, while eight segments will form abdomen, right? And of course. The first thoracic segment only leg. This is important. First thoracic segment T1. This is called as the T1. Okay, मैं लिख देता हूँ. भाग ही जा रहा है. T1 is the leg. ऐसे याद कर लो. T2 LW and T3 LH. Right, this is called as the balancer. Halter is called as the balancer. So T1 only leg, T2 LW legs and wings, and third T3 is legs and halter. Legs and halters. ठीक है? Legs and halters. Clear बेटा? लिख लिया. T1 for leg. T2 leg and wings, T3 legs and halters.
So, of course, you know this point, thoracic and abdominal segments can also be distinguished from each other by difference in the cuticle. And then patterning. Patterning means distinction of anterior, posterior, distinction of anterior, posterior and dorsal and ventral. Right? So it was very difficult to decode, of course, but because of various techniques of molecular biology, genetics, embryology, the detailed segmentation pattern now is available, and based on that we can decode. Good evening, Sabha. What was the problem? I think your network was weak, na? That's why you were not able to join. Because there was no other reason. Alright, so we are discussing today and the gastrulation process, right? And gastrulation of Drosophila. So now you can see this is the abdominal region. How much abdominal region? A1, A2, A3, A4, A5, 6, 7, 8. 8. And T1 code for? T1 code for batao phatafat. T1 legs. T2? Legs. T2 for? LH. T3 for legs and halter. Legs and wing tha na yahan pe. Legs and halters. Halters are also called as a balancer. Theek hai? This is the head, prothorax, mesothorax and metathorax. Head, prothorax, T1, mesothorax, T2, metathorax, T3. How they are going to distinguish? T1 for leg, T2 for leg and wing, and T3 for leg and halteres. So now we will study how the anterior, posterior and dorsal ventral axis is going to form. So obviously they are at right angle to one another, right? And how their position is decided? Their position are decided by position of oocyte, right? What is the position of oocyte? Accordingly, they are decided. Their position is decided, right? And oocyte present inside the ovary. Okay, follicle cells of ovary. So now you can see this is the exclusive diagram for you. So these are the differentiation: germ cells, germ cell, nervous system. Nervous system, of course, this is ventrally, right? This is ventrally. Ectoderm, neuroectoderm, and this is the mesoderm. So, pole cell, germ cell precursor, and then aminocerosal covering of embryo, internal ectoderm. Just for the knowledge, you have to know. This is not compulsory to know. But, of course, now what we can define as a gastrulation? Gastrulation is the process of highly coordinated cell and tissue movement. This was asked in the CSIR many times, in various other examination also. This is highly coordinated cells and tissue movements whereby the cells of the blastula are dramatically rearranged. Which cells of the going to rearrange? Blastula. Blastula cells are going to be rearranged. So gastrulation means what you can see in the nutshell? Movement of blastula. Movements of blastula cells. Movement of blastula cells. This is called as the gastrulation. Gastrulation. So aaj hum bahut sari cheez padhne wale hain. So blastula consists of various cells, and during the gastrulation, you know, cells are going to have a new positions, new neighbors, and that's why they becomes multi-layered body plan on the organism is established, right? So what happens in the gastrula? New cell position. What is the new cell position? Is the new, right? And they are getting the new neighbors. So aapko bataya tha do tarah ki ek to autonomous specification. This is the specification exactly.
Can you remember a specification term? Earlier in the first lecture we have discussed autonomous, and there are two type of specification, autonomous and condition. Alright, so conditioning always depends on the neighboring cells or new cells and neighboring cells, NEIGHBURs, new neighbors, right? New neighbors. The cells that will form the endodermal and mesodermal organ are brought inside the embryo. Embryo ke andar jo aayega, they always form what? Not ectoderm. Ectoderm to bahar rahega, but certainly they are going to form the endoderm as well as mesoderm. ठीक है, एक्टोडर्म क्या बनाएगा देन? द सेल दैट विल फॉर्म द स्किन एंड नर्वस सिस्टम, ऑलवेज दिस शुड बी आउटसाइड सरफेस. सो व्हाट यू कैन सी, द गैस्टलेशन मींस मूवमेंट ऑफ द ब्लास्टुला सेल्स, करेक्ट? फर्स्ट पॉइंट. सेकंड पॉइंट, ड्यूरिंग द गैस्टलेशन व्हाट हैपेंस, सेल्स आर गेटिंग न्यू पोजिशंस, न्यू नेबर्स, दिस इज अकॉर्डिंग टू द, एंड देन दे आर सेटिंग द बॉडी प्लांट्स, बॉडी plants. This is called as the specification, and the specifications are of two types, autonomous and conditions. Mostly are conditioned, because conditions specification means always depends on interaction with the new neighbors, right? And according to the movement, always ectoderm will be outside. Note kar lo, ectoderm outside. My writing thodi ज़्यादा डॉक्टरेट वाली है तो समझ लेना इसको. एंडोडर्म एंड मेसोडर्म विल मूव इनसाइड. एंडोडर्म एंड मेसोडर्म विल मूव इनसाइड. ठीक है बच्चों, तो हाउ मेनी लेयर्स आर देयर, जर्म लेयर्स आर देयर, आउटर एक्टोडर्म, इनर एंडोडर्म एंड इंटरस्टीशियल मेसोडर्म. ठीक है, क्लियर हो गया. एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में कौन सा होगा? मेसोडर्म. एंड दीज आर द फर्स्ट प्रोड्यूस ड्यूरिंग गैस्टलेशन. दीज आर द फर्स्ट प्रोड्यूस ड्यूरिंग द गैस्टलेशन. फर्स्ट वन इज एक्टोडर्म. एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में कौन होगा? मेसोडर्म, राइट? सो दिस इज एक्टोडर्म. Suppose this is ecto and this is meso, and then this is meso in between and this is endoderm. Beech mein kaun hai? Mesoderm. Now you can see what are the CSR mein aksar pucha gaya hai ki what are the different steps involved in the gastrulation. So can you tell me different steps involved during gastrulation? Okay, so these may be invagination, involution, ingression, delamination, epiboli. This is very very important term, epiboli. राइट, इसके बारे में बहुत सारे सीएसआर में क्वेश्चन आते हैं. इन्वेजिनेशन मीन्स सिंपल फोल्डिंग. इन्वॉल्यूशन देन ओवर लाइनिंग ओवर हो रही है. देखो, सो इन्वेजिनेशन इज द फीचर ऑफ सी अर्चिन एंडोडर्म. इन्वॉल्यूशन फीचर ऑफ एम्फीबियन मेसोडर्म. ऐसा नहीं कि सारे होंगे, किसी की गैस्टलेशन में एब्सेंट भी हो सकता है. दिस इज द फीचर ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म. इनग्रेशन फीचर ऑफ सी अर्चिन मेसोडर्म एंड ड्रोसोफिला न्यूरोब्लास्ट. व्हाट इज द डीलेमिनेशन? स्प्लिटिंग और माइग्रेशन ऑफ वन सीट ओवर द टू सीट. स्प्लिटिंग और माइग्रेशन ऑफ वन सीट इन टू टू सीट्स. दीज आर द फीचर ऑफ मैमिल. जहाँ पे मैमिल एंड बर्ड लिख दिया है, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. डोंट फॉरगेट दिस पॉइंट. व्हाट इज द फीचर ऑफ मैमिलियंस एंड बर्ड्स? हाइपोब्लास्ट फॉर्मेशन. हाइपोब्लास्ट फॉर्मेशन,
राइट, हाइपोब्लास्ट फॉर्मेशन कैसे बनता है, बिकॉज ऑफ डी लैमिनेशन, बिकॉज ऑफ डी लैमिनेशन. एंड ईपी बोली हाइपो मीन्स बिलो, स्प्लिटिंग और माइग्रेशन ऑफ वन सीट इंटू टू सीट, दो सीट के बीच में आ रही है, देन हाइपोब्लास्ट. ईपी बोली मीन्स एक्सपेंशन ऑफ वन सेल सीट ओवर अदर, एक के ऊपर एक, है ना. और अगर दो सीट के बीच में एक आ रही है, दिस इज हाइपोब्लास्ट फॉर्मेशन. हाइपोब्लास्ट फॉर्मेशन कहाँ होता है बेटा, मैमल्स एंड बर्ड्स, मैमल्स एंड बर्ड्स. जबकि एपिपोली फॉर्मेशन कहाँ होता है, ये कई बार पूछा है, एटलीस्ट 10 टाइम दिस हैज बीन आस्क्ड. नोट करो, सीएसआईआर के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऐसा क्वेश्चन है जो रिपीट हुआ है. राइट, एपिपोली मतलब क्या, टेल मी अक्षय का, मीन्स वन सीट ओवर अदर, वन सीट एंड अदर सीट, ठीक है. और अगर बीच में तीसरा सीट आ जाए तो वो क्या हो जाएगा, अगर तीसरा सीट आ जाए तो दिस विल बी हाइपोबोली. अगर तीसरा सीट एबसेंट है, तीसरा सीट एबसेंट है, देन एपिबोली, ठीक है. नोट कर ली, हाँ, ये डिफरेंस पूछा हुआ है, एग्जाम्पल के साथ पूछा हुआ है. एक्टोडर्म फॉर्मेशन इन एम्फीबियन एंड सी अर्चिन एंड ट्यूनिकेट्स, एपिबोली के काफ़ी एग्जाम्पल हैं, सी अर्चिन, ट्यूनिकेट्स, यहाँ पे दो हैं, मैमिलियन एंड बर्ड्स, ठीक है बेटा. So already you know about the invagination, infolding of a region of cells, right? Involution, inward movement of outer layer, ingression, migration of individual cell from surface layer into interior fembro, delamination means splitting of one cellular seat into two more or less parallel seats. ठीक है जी. If you believe movement of epithelial cell that is split as a unit rather than individually to enclose the deeper layer of embryo, मतलब एक सीट दूसरी सीट के ऊपर, epithelial seat है ना, spreading mostly, epithelial seat is mostly spreading, क्योंकि उनको अंदर के जो organs हैं embryo उनको cover करना है, that's why this is a epiboli. Right, so this is the anterior, posterior, you can see. अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा तो यू कैन अंडरस्टैंड बाय दिस डायग्राम, ठीक है. डायग्राम थोड़ा बड़ा कर दिया हमने, ये तो समझ में आता होगा. व्हाट इज द डार्सल, वेंट्रल मतलब ग्रेविटी की तरफ, ओके, वेंट्रल मीन्स टुवर्ड द ग्रेविटी. दिस इज द मिड सजाइटल प्लेन, दिस इज द हॉरिजेंटल प्लेन, दिस इज द वर्टिकल प्लेन. प्लेन को समझना क्योंकि बार बार इसकी बात होती है बुक में. हॉरिजेंटल प्लेन कौन सा है, ऐसे ऐसे, ठीक है. वर्टिकल ऐसे, ठीक है. देन मिड सजाइटल प्लेन बिल्कुल बीचो बीच. एनी डाउट हियर, आई थिंक क्लियर ही होगा, इसमें तो कोई इश्यू नहीं है. सो एक्सिस फॉर्मेशन, नाउ वी विल टॉक अबाउट द एक्सिस फॉर्मेशन. एंड फॉर द एक्सिस फॉर्मेशन दीज टर्म्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. तो एम्ब्रियो मस्ट डेवलप दीज एक्सिस, अदरवाइज so body plan organization is failed. So what are the factors, how this is happening? So these are the, pehle to samjho ki kitne axis develop hone hain, anterior posterior dorsal ventral and right left axis, teen tarah ke axis develop hone hain, kaun kaun se, ap, vd and right and left, ap vd lr ap vd, हाँ सर इसके पढ़ो, ए पी वी डी एंड एल आर, ठीक है, ए पी वी डी एल आर. सो इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द एंटीरियर पोस्टीरियर और एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस, व्हाट इज दिस, दिस इज टॉकिंग अबाउट द हेड टेल और वी आर टॉकिंग अबाउट द माउथ एनस, ठीक है. अगर किसी में हेड टेल नहीं है तो माउथ एनस होगा, ठीक है, और हेड टेल है तो माउथ एनस नहीं होगा. डार्सो वेंट्रल मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट द बैक एंड बेली. बैक क्या होगा, डॉर्सम, जो पीठ होती है वो क्या होती है, डॉर्सम. बेली जो पेट होता है वो क्या होता है, वेंट्रा. समझ में आ गई.
बातें, राइट। सो आप बताओ, वर्टेब्रेट्स में न्यूरल ट्यूब जो होता है वो डार्सल होता है या वेंट्रल होता है, बताओ? डॉर्सल। और वेंट्रल कहाँ पे होता है? हाँ, इंसेक्ट्स में वेंट्रल होता है। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गई, ठीक है बेटा? हाँ, आई थिंक दिस पॉइंट इज वेरी वेरी क्लियर टू यू। नोट कर लिया सबने? डॉर्सल वेंट्रल मतलब बैक एंड बेली, डॉर्सम बैक, नहीं है तो नोट कर लो कॉपी फटाफट। बेली मतलब वेंट्रल, राइट। डॉर्सल न्यूरल ट्यूब इन द वर्टेब्रेट्स, इंसेक्ट न्यूरल कॉर्ड इज वेंट्रल, ठीक है बेटा? समझ में आ रहा है सबा? देखो आप लोग मेरे बच्चे जैसे हो, ठीक है ना? एंड आई एम ट्राइंग माई 200% एफर्ट, मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, नोट्स दे रहा हूँ, है ना, सारे स्लाइड पूरे दिन स्टडी करता हूँ, रिसर्च पेपर स्टडी करता हूँ, क्वेश्चन पेपर स्टडी करता हूँ। आपका मतलब 90% वर्क हम कर रहे हैं, आपको 10% खाली कष्ट दे रहे हैं कि आप रिवाइज करो। हाँ हाँ, डार्सल मतलब टूअर्ड द सेन, बट ये थोड़ा कन्फ्यूजिंग है एनिमल टू एनिमल। तो आप ये याद रखो, डॉर्सल का मतलब पीठ, सॉरी। तो दिस इज स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, यू कैन नॉट कंट्रोल। सो ये देखो क्लीवेज हो रही है, नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द क्लियर पिक्चर ऑफ क्लीवेज। अच्छा, ऑल्ट ए, ठीक है, अनम्यूट हो गया। हाँ, नाउ यू कैन सी, व्हाट यू कैन सी, टू सेल स्टेज, फोर सेल स्टेज, एट सेल स्टेज, एंड विच वन इज द कॉम्पैक्टेड। तो देर आर टू, है ना, टू स्टेजेस, राइट, अर्ली एट सेल स्टेज एंड कॉम्पैक्टेड एट सेल स्टेज, ओके। सो दिस इज द कॉम्पैक्टेड पोजिशन, क्या नाम है इसका, कॉम्पैक्टेड, कॉम्पैक्टेड गोज टू मोरूला, मोरूला, एंड दिस इज द ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है बच्चा? इतना क्लियर है? तो व्हाट इज मोरूला, आप चलो कोई पूछे आपसे, इफ एनीवन इज आस्किंग व्हाट इज मोरूला, मोरूला व्हाट यू विल से, दिस इज द 16 सेल स्टेज, मोरूला इज ए 16, यहाँ पे मार्क कर लो 16 सेल स्टेज, ठीक है बेटा? मोरूला कंसिस्ट ऑफ वेरी स्मॉल सेल्स, है ना, एंड स्मॉल ग्रुप ऑफ इंटरनल सेल्स सराउंडेड बाई लार्ज ग्रुप ऑफ एक्सटर्नल सेल्स। तो ऑलवेज देयर आर टू, है ना, ईपी बोली की तरह है ना, एक सीट है उसके ऊपर दूसरी सीट है, ठीक है, मोरूला। एंड व्हाट इज द ट्रोफोब्लास्ट, इसमें भी सीएसआर ने काफ़ी क्वेश्चन पूछा है, इसको लिख लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। ट्रोफोब्लास्ट के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन है, एंड ट्रोफोब्लास्ट इज यूनिक इन द बर्ड्स, इन द मैमल, इन एवरी ऑर्गेनिज्म, इट्स क्वाइट डिफरेंट। सो आउटर सेल को कह रहे हैं ट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफो एक्टोडर्म, दिस इज द पार्ट ऑफ एक्टोडर्म, ठीक है, हाँ, कवरिंग, राइट। सो ट्रोफोब्लास्ट इज अ काइंड ऑफ कवरिंग सेल्स, राइट, एंड दिस इज ए मॉडिफाइड, वेरियस काइंड ऑफ मॉडिफिकेशन आर देयर, राइट। सो वी हैव टू नो कि वॉट इज द, हाउ द प्लेसेंटा इज गोइंग टू फॉर्म, हाउ द कोरियन इज गोइंग टू फॉर्म, राइट। सो द सेम सेल ट्रोफोब्लास्ट और ट्रोफो एक्टोडर्म, नोट कर लो, गोइंग टू फॉर्म द कोरियन, वॉट इज द कोरियन, दिस इज द पार्ट ऑफ प्लेसेंटा, एम्ब्रियनिक पोर्शन ऑफ प्लेसेंटा। And what is the benefit of corion or placenta? Why they are attached to placenta? Because corion enable fetal to get oxygen, right? Oxygen and nourishment from mothers. Okay, so corion enables fetus to get. ये पूछा हुआ है कि what is the corion? What is the portion of placenta? How they are modified? From where they are modified? Right? है ना? तो ये डेवलपमेंटल का पार्ट ही पूछा गया है। एंड विच हार्मोन इज सीक्रेटेड बाय दिस ट्रोफोब्लास्ट, कैन यू टेल मी, कौन सा हार्मोन सीक्रेट होता है?
So it also secretes various hormones that causes mother's uterus to retain the fetus. ठीक है ना. सो कौन सा हार्मोन है नाम याद आ गया तुम लोग को? HCG. चलो देखते हैं अभी. सो इट सीक्रेट्स हार्मोन दैट कॉजेज मदर यूटेरस टू रिटेन द फीटस एंड प्रोड्यूसेस रेगुलेटर ऑफ द इम्यून रिस्पॉन्स. सो व्हाट इज द बेनिफिट? सो मदर विल नॉट बी एबल टू रिजेक्ट द एम्ब्रियो. राइट. जैसे कि ऑर्गेन ग्राफ्ट, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि वाई मदर इज नॉट गोइंग टू रिजेक्ट द एम्ब्रियो वाइल ऑर्गेन ग्राफ्ट इज गोइंग टू बी रिजेक्टेड. तो इसका रीजन क्या है? बिकॉज इट्सेल्फ दिस ट्रोफोब्लास्ट लेयर विच इज गोइंग टू मॉडिफाई इनटू द कोरियन और प्लेसेंटा दे आर गोइंग टू रिलीज हार्मोन्स एंड दीज हार्मोन्स मेकिंग देम इम्यूनो कॉम्पिटेंट. क्या बनाते हैं? इम्यूनो कॉम्पिटेंट. दैट्स वाई द एम्ब्रियो इज नॉट रिजेक्टेड. यह अबॉर्शन का केस नहीं आता है. बेटा ये लिख लो कौन सा हार्मोन है. ये कौन सा हार्मोन है? FGF4. राइट. तो ये तो डिवाइड करने को प्रमोट करता है. राइट. एंड देन आई विल टेल यू द हार्मोन्स आल्सो. सो इन दिस वे माउस एम्ब्रियो प्रॉपर एंड देन फॉर्मेशन ऑफ इनर सेल मास. इस पर काफ़ी क्वेश्चन है पूछे गए हैं सीसर. दिस इज वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. सो इनर सेल मास से क्या बनता है? गिव राइज टू एम्ब्रियो. एम्ब्रियो योक सैक, एलेंट्राइज एंड एम्नियोन. बहुत इजी वे में समझा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी. कोई दिक्कत होगी तो बता देना. ठीक है? ठीक है बेटा लोग. सो अब मेरा देखो रिवार्ड क्या है. तुम लोग कुछ पोजीशन अचीव करो, JRF क्वालिफाई करो, रैंक लिया हुआ है ना. मुझे पैसे की ज़्यादा लालच नहीं होती, मुझे कमिटमेंट्स की लालच होती है कि आप कमिटेड रहो. मैं तो बहुत कमिटेड हूँ, मैं मोटिवेटेड हूँ आपकी वजह से, मैं हार्डवर्क कर पाता हूँ आपकी वजह से, है ना. तो यू आर लाइक माई ICM एम्ब्रियोनिक इनर सेल मास. सो दैट विल बी कन्वर्टेड इन टू द एम्ब्रियो, योक सैक, एलेंट्राइज, एम्नियन. क्या क्या है भाई, चलो बताओ तो. EYAA, E फॉर एम्ब्रियो, योक सैक, एलेंट्राइज, एम्नियन, है ना. एलेंट्राइज, एम्नियन, दिस आर द फोर स्ट्रक्चर दैट दे आर गोइंग टू फॉर्म इन द फ्यूचर. ऑलराइट. तो एक क्वेश्चन ये भी पूछा सकता है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ट्रोफोब्लास्ट एंड इनर सेल मास. ICM एंड ट्रोफोब्लास्ट में क्या डिफरेंस है? राइट. सो दीज आर हैविंग अ लार्ज डिफरेंस ड्यूरिंग द डिफरेंशिएशन. ठीक है. ICM इज गोइंग टू डेवलप इनटू द एम्ब्रियो, योक सैक, एलेंट्राइज, ट्रोफोब्लास्ट का हमने बता दिया. दे आर गोइंग टू फॉर्म द कोरियन, है ना. दे आर गोइंग टू अटैच विद द प्लेसेंटा. ठीक है. एंड यूटेरस से अटैच होने के लिए भी इनका डिफरेंशिएशन मस्ट है. एंड दीज आर रिक्वायर्ड फॉर अर्ली एम्ब्रियो टू अडियर टू द यूटेरस. राइट. तो इनर सेल मास गोइंग टू सिक्रीट सर्टेन प्रोटीन, ये है FGF4. ये इम्पोर्टेंट, ये पूछ सकता है कि विच प्रोटीन दैट इज ग्रोथ फैक्टर, है ना. फाइब्रोब्लास्ट ग्रोथ, दिस इज अ फाइब्रोब्लास्ट ग्रोथ फैक्टर. क्वेश्चन बना के भी लिख सकते हो कि विच ग्रोथ फैक्टर इज सिक्रेटेड बाई ICM. नोट कर लो, फाइब्रोब्लास्ट ग्रोथ फैक्टर. आपने तो और भी कोचिंग आप लोगों ने किए होंगे, ऐसे कोई पढ़ाता है बेटा? एकदम सच्ची सच्ची बताना. इतने एनालिसिस कोई करता है? नहीं करता ना. वही तो फाइट है, वही तो फाइट है. आज अगर आप फेसबुक पे देखोगे तो देर आर मोर देन 200 कोचिंग्स रनिंग बाय द
those people who don't know the ABC of CSIR. Just they are making the slide और ब्यूटीफुल पिक्चर लगा देंगे, आनंद के एंडेमिक की फ़ोटो लगा देंगे, फलाने मैडम लिख देंगे, वो मैडम लिख देंगे, उनकी 2000 व्यूज़ दिखा देंगे। और 2000 व्यूज़ भाई आप समझो लेक्चर को थोड़ी दे रहे हैं लोग, हमारे भी लेक्चर होते हैं बट 300-400 व्यूज़ होते हैं, वो सीरियस वाले हैं। अब अगर कोई लड़की वास्तव में अच्छे ड्रेस पहन के कुछ वीडियो बना के अपना ही फ़ोटो हाईलाइट करे तो ऑब्वियसली 2000 व्यूज़ होंगे। तो दैट इज दैट डज नॉट मीन दैट कि दे हैव बीन ट्रांसलेटेड इन टू द ICM एंड फाइब्रोब्लास्ट। ठीक है जी, रिजल्ट तभी आएगा व्हेन यू विल गो इन टू द डीप। अब देखो ये क्वेश्चन हमने निकाला कि ट्रोफोब्लास्ट में कौन सा पंप होता है एंड हाउ। जब आप देखो ट्यूबल प्रेगनेंसी की बात हमने करी थी उस दिन मुझे ये पॉइंट नहीं मिला था कि ट्यूबल प्रेगनेंसी में हमने ये बात करी थी कि देर इज ए अनदर प्लेस वेयर दिस zygote इज गोइंग टू अटैच, दे आर गोइंग टू adhere समवेयर एल्स, राइट, adhere टू द ओविडक्ट वॉल आर एनी वेयर इन द यूटेरस, राइट। सो एग्जैक्ट प्लेस पे नहीं अटैच होते हैं, कहीं और। तो इसका रीजन क्या था, इसका रीजन मुझे पता चला कि एग्जैक्टली द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ ट्रोफोब्लास्ट कंटेन ए यूनिक पंप दैट इज कॉल्ड एज द सोडियम पंप। ये नोट कर लो, राइट, द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ ट्रोफोब्लास्ट कंटेन यूनिक पंप कॉल्ड एज द सोडियम पोटेशियम ATPase and these protein pumps sodium ion into the central cavity. और जब भी sodium कहीं पर भी जमा होगा, whenever the sodium will accumulate, there will be withdraw of water. तो water एक force है ना, वो withdraw होगी because of sodium. तो जब withdraw होगी तो obviously there will be different position, right? And that is the basic reason of tubal प्रेगनेंसी। अच्छा, अब मैंने देख रहा था CSIR की 3-4 साल पहले एक क्वेश्चन पूछा गया था कि व्हाट इज द नेचर ऑफ स्ट्राइप्सिन, व्हाट इज द नेचर ऑफ स्ट्राइप्सिन, दिस इज ए लिपिड, दिस इज ए पार्ट ऑफ मेम्ब्रेन, दिस इज ए प्रोटीज, तो व्हाट इज स्ट्राइप्सिन बेटा बताओ, नोट भी करते रहो, नोट करते रहो। दिस इज द बिगेस्ट स्टोरी ऑफ सक्सेस यू कैन मेक एवर इन द हिस्ट्री इफ यू आर फॉलोइंग माई पॉइंट्स। मेक रेगुलरली नोट, रिवाइज 2-3 टाइम्स, कंसल्ट द PPT वीडियो अगेन एंड ट्राई टिल यू आर गेटिंग 100% मार्क्स। अभी हमने मॉक टेस्ट में अनलिमिटेड कर दिया है, जितना मर्जी अटेम्प्ट करो पर 100% आना चाहिए। 98% पे सिलेक्शन हुआ लास्ट टाइम, 98-99 अब बचा ही नहीं कुछ। अगर 98-99 पे NTA स्कोर आएगा, है ना, टेल मी व्हाट इज द अपर लिमिट बियॉन्ड दैट, कैन यू गेस सबा, विपांची, लविका, व्हाट इज द अपर लिमिट बियॉन्ड दैट, है ना। तो सिलेक्शन मतलब हैविंग ए क्लोज फाइट। तो आपको एक एक पॉइंट्स क्लियर होना चाहिए। मैं आराम से पढ़ा रहा हूँ, अगर मैं चाहता तो मेरा 4 स्लाइड का होता है प्रोग्राम कि 4 स्लाइड में पूरा यूनिट खत्म करो, मैं भी भागता, ठीक है ना। आज मैंने पोस्ट भी कर दिया आपको कि जुलाई में फॉर्म आएंगे, एग्जाम होंगे आपको दिसंबर में, ठीक है ना। तो यू हैव वेल टाइम, अभी हम नया बैच भी स्टार्ट करेंगे, इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करिए, जो अच्छी चीज़ें होती हैं उसको स्प्रेड किया करिए। आपकी हेल्प मैं करता हूँ तो आप मेरी भी हेल्प किया करिए, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा कि जो फाइनेंशियल स्ट्रेस है, जो कंडीशन है, वो थोड़ी सी हमारी मीट होगी। मतलब मेरी लाइवलीहुड नहीं इससे चलती है, बट व्हाट आई एम थिंकिंग कि मेरा जो एक्सपेंडिचर आता है, मैं क्लास जब लेता हूँ इंटरनेट का या बहुत सारे चीज़ों का, अभी मेरा लैपटॉप भी ख़राब हो गया, आई एम वेरी इन द डिफिकल्ट पोजिशन कि मैं कहीं से मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, जो लैपटॉप है उसी से चला रहा हूँ काम। कि चलो हमारे बच्चे जब टॉप करेंगे, कुछ और भी है ना बच्चे आएंगे, देन वी कैन मैनेज दिस पोजिशन। तो ये नोट कर लो, स्ट्राइप्सिन इज ए ट्रिप्सिन लाइक प्रोटीज। किस तरह के प्रोटीज है, ट्रिप्सिन लाइक प्रोटीज, वेयर इट इज लोकेटेड, ट्रोफोब्लास्ट सेल मेम्ब्रेन, व्हाट इज द रोल, इट लाइज द फिब्रिलर मैट्रिक्स ऑफ द जोना। जोना से आपको याद होगा कि जोना से अलग होना होता है एम्ब्रियो को, राइट, तो जोना से अलग कौन करेगा, बिकॉज ऑफ ट्रिप्सिन लाइक प्रोटीजेस। क्या यही प्रोटीजेस होती हैं, आंसर इज नो। अगर एक बार ये रिलीज हो गया और एंड दिस वन इज डाइजेस्टेड, मतलब जोना से अलग होना शुरू हुआ, तो देर आर वेरियस अदर प्रोटीजेस दैट हैव बीन सीक्रेटेड,
reported to be secreted. Collagenase, है ना, then एस्ट्रोमाइलसिन प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर. तो कैसे याद करोगे, देर आर थ्री टाइप ऑफ प्रोटीजेस. कौन से, एक तो है, बोलो, बोल बोल के पढ़ने की आदत डालो. इट विल क्रिएट योर स्ट्रॉन्गर मेमोरी. स्ट्राइप्सिन पहला हो गया, देन कोलेजिनेस, देन एस्ट्रोमाइलेसिन एंड प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर. प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर को शॉर्ट में क्या लिखोगे, PLA, है ना. तो हाउ मेनी प्रोटीजेस आर देयर, काउंट करो, एक दो तीन चार. फर्स्ट वन इज द स्ट्राइप्सिन एंड लेटर ऑन दीज थ्री आर सीक्रेटेड फ्रॉम द ट्रोफोब्लास्ट. ट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट इतना आसान नहीं है. सारी कहानी अगर आप देखोगे तो प्रॉपर जो एम्ब्रियो चाइल्ड में डेवलप हो रहा है, इट्स बिकॉज ऑफ प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ ट्रोफोब्लास्ट, है ना. उसका सोडियम पोटेशियम ATPase ढंग से काम करे, इसका जो प्रोटीएज हो टाइम पे रिलीज हो, है ना, जोना पेलोसिडा से टाइम पे रिलीज हो. अदरवाइज अगर जोना पेलोसिडा से नहीं रिलीज हुआ देन देर इज ए प्रॉब्लम, क्योंकि बिकॉज ये सारी कहानी जोना पेलोसिडा और ब्लास्टोसिस्ट के अटैचमेंट की है, जो कि ओविडक्ट वॉल से अटैच. अब ये टाइम पे अगर अलग हो गया, ट्रिप्सिन टाइम पे रिलीज हो रहे हैं, दे आर डाइजेस्टिंग फाइबुलर मैट्रिक्स ऑफ जोना, दे आर रिलीजिंग अदर अदर एंजाइम प्रोटीजेस, तो ये प्रॉपर फंक्शनिंग होगी, ये ट्यूबल प्रेगनेंसी की नौबत नहीं आएगी. ठीक है, आप लोग एक बात याद रखना कि जितने भी अभी बाबा रामदेव का एक वो चल रहा था IMA के साथ फाइटिंग, है ना, आपको याद होगा, आपने न्यूज में भी देखा होगा, यस आर नो. तो आप लोगों को क्या लगता है, फ्रॉम कहाँ पे, किस साइड में आप लोग हो, ये बताओ. अब मैं इसी केस से बात कर रहा हूँ, मैं आउट ऑफ द वे नहीं बात कर रहा हूँ. अगर आप देखो तो कुछ ड्रग्स देते थे ये लोग, एलोपैथ के लोग, ठीक है ना. तो बहुत सारे बच्चे विकलांग पैदा हुए, राइट. तो ये कहने लगे कि भाई पोलियो है, वायरस है, फलाने हैं ढिकाने हैं. तो वो ड्रग का बाद में पता चला, आपको पता ही होगा कि दैट ड्रग वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रॉब्लम इन द चाइल्ड, दे वेयर नॉट हैविंग द प्रॉपर लिम्स डेवलपमेंट. तो ये रिसर्च पहले, दवा पहले दे दिया, रिसर्च बाद में हुई, ठीक है. जब प्रॉब्लम शुरू हुई, ट्यूबल प्रेगनेंसी के केस में ये देखा गया कि दे व्हेन यू आर गोइंग टू एनीवन हु इज हैविंग सच ए प्रेगनेंसी केस, दे आर कंसल्टिंग डॉक्टर, डॉक्टर रिकमेंडिंग एटलीस्ट 14 to 15 ड्रग्स, ठीक है. ये मुझे पता है ना, मतलब मैंने फेस किया है, मेरी वाइफ ने, तो वो मैंने देखा है पूरा सीरीज. तो मैंने बहुत सारा ड्रग उठा के फेंकवा दिया था, देर इज़ नो नीड, आप वो नेचुरल तरीके से हम करेंगे, बिकॉज आई नो देर इज ए लॉट ऑफ साइड इफेक्ट, इवन डॉक्टर डोंट नो, दे आर रिकमेंडिंग बिकॉज ऑफ वन आर अदर ग्रीड, है ना. तो मतलब डॉक्टर्स आर पुटिंग द ड्रग्स इन रिकमेंडेशन लिस्ट मर्सीलेसली विदाउट एसेसिंग द साइड इफेक्ट, विदाउट एसेसिंग द, है ना, इवन अगर कोई मर जाए तो उसका भी बिल 5 लाख 7 लाख आएगा ही, दिस इज गारंटी. और आपने अगर 3 घंटे इलाज करा लिया तो दैट बिल विल बी अराउंड 25,000 to 1 lakh. उनके हॉस्पिटल में रुकने का खर्चा है, भले वो इलाज करें या ना करें. मेरे फादर साहब की एक यूरिन की प्रॉब्लम थी, यूरिन बाहर ही नहीं आ रही थी, तो एक हॉस्पिटल था नोएडा में, मैं गया प्रयाग हॉस्पिटल, उन्होंने 1 घंटे के अंदर विदाउट एनी ट्रीटमेंट, खाली ICU में बस पानी चढ़ाया, उससे और प्रॉब्लम हो गई, लग रहा था बस्ट हो जाएगा, उनकी डेथ हो जाएगी. और सारी मेच्योर डॉक्टर, 1 घंटे में उन्होंने 25,000 का बिल बनाया था. तुरंत इमरजेंसी वार्ड में भागा मैं दूसरे हॉस्पिटल में, मुझे लगा ख़त्म हो जाएंगे. व्हाट यू कैन से, वी कैन नॉट बिलीव, खास करके इंडिया के जो डॉक्टर है, यू शुड हैव ए वेरी ओपन आई, बिकॉज दे आर गोइंग टू डू ए स्कैम, दे हैव टारगेटेड देयर मनी. अब हमने CSIR में तो इतना टारगेट नहीं किया कि 1 लाख रुपये लेना है भाई ट्यूशन फीस, ठीक
ठीक है ना, चलो जो जो बच्चा जैसा है वैसा इधर उधर करके काम चला रहे हैं, बट दे आर किलिंग द पेशेंट्स एंड इवन दे आर चार्जिंग वेरी हाई. तो व्हाट आई एम सेइंग कि ट्यूबल प्रेगनेंसी कैन बी अवॉइडेड, दिस इज ओनली बिकॉज ऑफ रॉन्ग मेडिकेशन. तो स्टोरी इसलिए सुना देगी आपको ये चीज़ें याद रहेंगी. क्लियर? ठीक है, अभी आगे बढ़े. राइट जी, ठीक है. सो कोरियन फॉर्म द फीटल पोर्शन ऑफ द प्लेसेंटा, ऑलरेडी यू नो. एंड देयर इज अ न्यू टर्म आई फाइंड, डेसीडुआ. व्हाट इज डेसीडुआ? इसको हिंदी में बोलो तो तुम्हें जल्दी याद होगा, देसीदुआ. है ना? तो देसीदुआ मीन्स दिस इज अ मैटरनल पोर्शन ऑफ द प्लेसेंटा, इंटरनल पोर्शन ऑफ द प्लेसेंटा. ये मैटरनल साइड में, एक तो हो गया एम्ब्रियो साइड में, एक हो गया मैटरनल साइड में प्लेसेंटा. तो जो मैटरनल साइड में प्लेसेंटा होगी उसको कहेंगे डेसीडुआ. ठीक है, तो कोरियन ही आगे मैटरनल साइड में जाता है, एम्ब्रियो से निकल के कनेक्ट होता है यहाँ पे. एंड दिस साइड ऑफ द कोरियन, दिस इज पार्ट ऑफ कोरियन. डेसीडुआ इज द पार्ट ऑफ कोरियन. दिस इज द पार्ट ऑफ कोरियन, राइट? इज अ पार्ट ऑफ कोरियन. डेसीडुआ बिकम रिच इन ब्लड वेसल आफ्टर सम टाइम एंड दे आर गोइंग टू प्रोवाइड द ऑक्सीजन न्यूट्रिएंट्स, राइट? ठीक है, तो ये क्लियर हो गया आपको. अब ये बताते हैं, ये डायग्राम है, देखो डायग्राम से तुम्हें कुछ समझ में आ रहा है? कैन यू एक्सप्लेन दिस डायग्राम? बहुत ही क्लियर है, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड. नाउ यू कैन सी व्हाट ब्लास्टोसिस्ट, क्या देख पा रहे हो? ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट फॉर्म्स व्हाट? अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे, बोलो बेटा फटाफट. हाँ, ट्रोफोब्लास्ट, देन क्रिप्टोफोब्लास्ट एंड फाइनली दिस इज सिंसिसियो ट्रोफोब्लास्ट. तो ट्रोफोब्लास्ट का एक लेयर नहीं है, एक दो कंडीशन चेंज, थर्ड सिंसिसियो, मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस आ गए. एंड देन अदर फेट ऑफ ब्लास्टोसिस्ट इज इनर साइड डेवलपमेंट ऑफ, ये आउटर साइड हो गया. इनर सेल मास, इनर साइड, इनर सेल मास इज गोइंग टू कन्वर्ट इन टू द आइदर हाइपोब्लास्ट और ईपी ब्लास्ट. ईपी ब्लास्ट आपको क्लियर हो गया, अभी एक लेयर के ऊपर दूसरी लेयर, ठीक है. हाइपोब्लास्ट में दो लेयर के बीच में एक तीसरी लेयर आ जाएगी, है ना? दिस इज अ, हाँ ये आ जाएगी, दिस इज हाइपोब्लास्ट. तो हाइपोब्लास्ट गोइंग टू फॉर्म एंडोडर्म, ये इंपॉर्टेंट चीज है. हाइपोब्लास्ट गोइंग टू फॉर्म एंडोडर्म, ये आपको बहुत रिसर्च के बाद मिलेगा, नोट कर लो. सो एंडोडर्म इज गोइंग टू फॉर्म द योक सैक, ठीक है. एंडोडर्म इज गोइंग टू फॉर्म द योक सैक. अब एक्टोडर्म कैसे बन रहा है? एमनियोटिक एंडोडर्म फ्रॉम ईपी ब्लास्ट. ईपी ब्लास्ट, ईपी ब्लास्ट क्या बन रहा है? एक्टोडर्म. तो अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, एग्जामिनेशन में पूछ ही दिया, राइट, तो एक्टोडर्म का पार्ट है ईपी ब्लास्ट, एंडोडर्म इज हाइपो ब्लास्ट. इसके बीच में जो होगा वो होगा मीजोडर्म. तो मीजोडर्म कैसे आया? नाउ यू कैन सी द ईपी ब्लास्ट, ईपी ब्लास्ट से एक्टोडर्म, एंडोडर्म और बन गया मीजोडर्म. क्लियर? ईपी ब्लास्ट से यहाँ तो एक्टोडर्म बना एक तरफ, और दूसरी तरफ एम्ब्रियोनिक ईपी ब्लास्ट हैव बीन कन्वर्टेड इनटू द एक्टो एंडो. लेकिन एंडो के लिए क्या चाहिए? प्रिमिटिव स्ट्रिक, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये कई बार पूछा है, स्टूडेंट्स आर नॉट एबल टू गेस इट. बात समझ गए बेटा, है ना? प्रिमिटिव स्टिक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्रिमिटिव स्टिक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वाई दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वाई दिस इज इंपॉर्टेंट? बिकॉज primitive stick either going to form the embryonic endoderm or they are going to form the mesoderm. Clear? I think this is clear. अब एकदम clear होगा. हाँ जी, ठीक है ना? तो now you can see the first segregation of cell within the inner cell mass results in the formation of hypoblast.
क्या बनेगा? इनर सेल मास से पहला चीज जो बनेगा वो बनेगा, ये भी सीएसआर में पूछा हुआ है, इनर सेल मास का फर्स्ट एग्रीगेशन होता है ईपी ब्लास्ट में या हाइपोब्लास्ट में। दिस क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड लास्ट ईयर, मेरे ख्याल से आया था, ठीक है, ये नोट कर लो। फर्स्ट एग्रीगेशन ऑफ सेल विद इन आईसीएम, आईसीएम फर्स्ट एग्रीगेशन इनटू, बोलो, प्रिमिटिव एंडोडर्म, प्रिमिटिव एंडोडर्म किसमें से सेग्रीगेशन हुआ? एंडोडर्म, एंडोडर्म याद रख सकते हो, प्रिमिटिव भूल जाओ कोई बात नहीं। आईसीएम का फर्स्ट सेग्रीगेशन किसमें हुआ? एंडोडर्म, पॉइंट वाइज बता देता हूँ। फिर हाइपोब्लास्ट, हाइपोब्लास्ट भी है ना, हाइपोब्लास्ट किसमें बना? हाइपोब्लास्ट डीलेमिनेट फ्रॉम द इनर सेल मास टू लाइन द ब्लास्टोसेल कैविटी एंड दे गिव राइज टू अगेन एंडोडर्म। हाइपोब्लास्ट ये तो हो गया, ये भी हाइपोब्लास्ट था, आईसीएम हाइपोब्लास्ट एंडोडर्म, तो ये हो गया एंडोडर्म ही बना, एक्सट्रीम्ब्रियोनिक एंडोडर्म जो कि बाद में बना लेगा योक सैक। तो ये प्रिमिटिव एंडोडर्म किसी और ऑर्गेनिज्म होंगे, एक्स्ट्रा ये बर्ड्स वगैरह में होंगे ना, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक एंडोडर्म बनेगा एंडोडर्म ही, नाम अलग अलग होगा, जैसे योक सैक में बन गया। एज इन द एवियन एम्ब्रियो दीज सेल्स डू नॉट प्रोड्यूस एनी न्यू पॉट ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म तो बनना नहीं है, सीधे अंडे देते हैं, तो इसमें योक सैक ही बनेगा। रिमेनिंग इनर सेल मास टिश्यू अबव द हाइपोब्लास्ट कॉल्ड एज अ ईपी ब्लास्ट। ये पोजिशन पूछा था कि पहले हाइपोब्लास्ट बनता है या ईपी ब्लास्ट, बोलो, फर्स्ट हाइपोब्लास्ट फिर ईपी ब्लास्ट, कितना कोने से पूछ रहे हैं चीजें, है ना, यू कैन सी दे आर आस्किंग फ्रॉम वेरी कोर ऑफ द कॉन्सेप्ट, ठीक है। चलो अब मान लो ईपी ब्लास्ट को आपको डिकोड करना है कि वेयर इज द ईपी ब्लास्ट, तो विच एंजाइम यू कैन यूज? हॉर्स रेडिस पर ऑक्सीडेज, इसको क्या बोलते हैं? एच आर पी, है ना, हॉर्स रेडिस पर ऑक्सीजेट, राइट। नाउ यू कैन स्टेन विद हॉर्स रेडिस पर ऑक्सीडेज एंड यू कैन डिकोड डिटेल फेट मैप, फेट मैप को ही कहते हैं लॉजिक, सर्किट लॉजिक, मैं बताऊंगा, ठीक है ना। तो ईपी ब्लास्ट का अलग कर लेंगे फेट मैप और हाइपोब्लास्ट का अलग, ठीक है, हाइपोब्लास्ट का अलग। सो नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द नोड, नोड फॉर्म गैस्टुलेशन बिगिंस एट द पोस्टीरियर एंड ऑफ द एम्ब्रियो, और इस पोस्टीरियर एंड को क्या बोलते हैं? नोड फॉर्म, राइट। तो अब आप देख रहे हैं बहुत सारे प्रोग्रेशन हो रहे हैं। सो अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि व्हाट इज द रोल ऑफ प्रिमिटिव स्टिक, व्हाट इज द रोल ऑफ प्रिमिटिव स्टिक, प्रिमिटिव स्टिक का एग्जैक्ट रोल क्या है? ऑल ममेलियन स्पेशली इन द मैमल्स मेसोडर्म एंडोडर्म माइग्रेट थ्रू, लिख लो, इन मैमल्स मेसोडर्म एज वेल एज एंडोडर्म both are migrate through primitive stick। यहां पे देखो bilayer germ disc है, ये है epiblast, epiblast ऊपर है, hypoblast नीचे है, right, ठीक है। ये देखो primitive group second में नजर आ रही है आपको, हैंसेंस नोड है, हाइपोब्लास्ट नीचे रहेगी, एपिब्लास्ट इधर होगी, बनना क्या है? एंडोडर्म और मेसोडर्म, एक्टोडर्म की तो बात ही नहीं हो रही है, ठीक है ना। दिस इज द प्रिमिटिव ग्रुप, है ना, मेसोडर्म एंडोडर्म बना, फाइनल क्या बना? मेसोडर्म एंडोडर्म बना, किससे? एपिब्लास्ट और हाइपोब्लास्ट से, एपिब्लास्ट से क्या बना? एंडोडर्म, हाइपोब्लास्ट से क्या बना? मीजो
घंटा। ठीक है बच्चा, समझ में आया ये चीज, नोट कर लिया। सो दे आर माइग्रेटिंग वाया प्रिमिटिव स्टेक, है राइट। बर्ड्स में थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, बर्ड्स में क्या होते हैं, एपिब्लास्ट इज गोइंग टू लॉस्ट बिकॉज दे आर लूजिंग देयर ईकैटरीन। ईकैटरीन अगर लॉस्ट हो गया तो दे विल डिटैच फ्रॉम द नेबर्स, है ना। तो वट इज द अल्टीमेट कंक्लूजन, अल्टीमेट कंक्लूजन इज दैट वाई दीज माइग्रेशंस आर गोइंग ऑन, बिकॉज दीज माइग्रेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नोटोकॉर्ड फॉर्मेशन। तो सीसीआर ने पूछा वट इज द फेट मैप ऑफ नोटोकॉर्ड, वट इज द फेट मैप ऑफ नोटोकॉर्ड बताओ। बोलो वट इज द फेट मैप ऑफ नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड से क्या बनना है नोट कर लो, बता देते हैं। हाइपोब्लास्ट से क्या बनेगा हमेशा, मेसोडर्म, नोट कर लिया विपांची, तुम्हारा नाम भी लिखा हुआ है यहां पे। हाइपोब्लास्ट बिल्कुल कंक्लूजन लिखा करो, जो भी लेक्चर होता है उसके कंक्लूजन है, सिर्फ नोट्स लिखा करो। हाइपोब्लास्ट क्या बनाते हैं, मेसोडर्म, मेसोडर्म, ठीक है ना। अब मेसोडर्म का क्या रोल है, मेसोडर्म प्लस ट्रोफोब्लास्ट, प्लस ट्रोफोब्लास्ट, अब ये बना लेंगे अम्बिलिकल कॉर्ड। क्या बना लेंगे, अम्बिलिकल कॉर्ड, अम्बिलिकल कॉर्ड, ठीक है। तो अम्बिलिकल कॉर्ड, व्हाट इज द कोरियन, कोरियन का डेफिनेशन पूछेंगे तो क्या बोलोगे, मेसोडर्म, राइट, मेसोडर्म है प्लस ट्रोफोब्लास्ट टिश्यू, ट्रोफोब्लास्ट टिश्यू प्लस ब्लड वेसल, ठीक है बेटा, इतना समझ में आ गया है ना। तो कोरियन किसका पार्ट है, ये फीटस का पार्ट है, दिस इज द पार्ट ऑफ फीटस, फीटस है कोरियन, कोरियन इज डेवलप्ड फ्रॉम मेसोडर्म ट्रोफोब्लास्ट ब्लड वेसल, राइट। हाइपोब्लास्ट से क्या बनता है, मेसोडर्म, मेसोडर्म ट्रोफोब्लास्ट से क्या बनेगा, ये इंपॉर्टेंट है लाइन, नोट कर रहे हो ना। एम्बिलिकल कॉर्ड कैसे बना, हाइपोब्लास्ट से, हाइपोब्लास्ट तो मेसोडर्म बना रहा है, इसके साथ ट्रोफोब्लास्ट आया तब अम्बिलिकल कॉर्ड बना, ठीक है। तो ये सारी डेवलपमेंट हो रही है फीटस से, मदर से नहीं हो रही है, फीटस कनेक्टिंग मदर, और डेवलपमेंट हो रही है फीटस से, कोरियन बन रहा है, कोरियन किससे बन रहा है, मेसोडर्म ट्रोफोब्लास्ट, वो एक्सटेंड हो रही है, ठीक है। मेसोडर्म फिर ट्रोफोब्लास्ट, वो बना रहा है अम्बिलिकल कॉर्ड, क्लियर हो गया। तो ये चित्र मैं दिखा दूं, ये ब्लैक सा है लेकिन ये 40 दिन के बाद का एम्ब्रियो है ना। यू कैन सी एम्ब्रियो लाइज विद इन एमनियन एंड इट्स अ ब्लड वेसल कैन बी सीन एक्सटेंडिंग इन टू कोरियनिक विलाई, द स्मॉल स्फीयर टू द राइट एम्ब्रियो इज द योक सैक। नाउ ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन है मदर का, मदर का पोर्शन कौन है, ये मदर, टू मदर फ्रॉम मदर, ये है आपका फीटस, टू फीटस फ्रॉम फीटस, अम्बिलिकल आर्टरीज, अम्बिलिकल वेन, एमनियन का ये लेयर है, ये वायलस आप देख सकते हो कोरियनिस, है ना। ये फीटल का पार्ट है, कोरियन इज द पार्ट ऑफ फीटल, ये पूछा वैसे सर ने, उसमें तो याद आना नहीं है, अभी नोट किए रहोगे रिवाइज करोगे तो यू कैन रिमेम्बर, राइट। कोरियन से सर ट्रोफोब्लास्ट फीटल का पार्ट है, ये फीटल का पार्ट है, मैटरनल पोर्शन अब यहाँ से स्टार्ट हुआ, डेसीडुआ कहते हैं ना, डेसीडुआ या डेसीडुअल सेल, याद है अभी हमने बताया था ना, व्हाट वाज द नेम, डेसीडुअल सेल्स और डेसीडुआ, डेसीडुआ, ठीक है बेटा, इतना क्लियर हो गया। अब सवाल ये उठता है हाउ द मेमेलियन एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस इज गोइंग टू फॉर्म, देर आर टू सिग्नलिंग सेंटर। अब सवाल ये दो कौन कौन से हैं, द फर्स्ट वन इज ऑर्गेनाइजर,
First one is Anaya. Second one is anterior visceral endoderm. AVE means anterior visceral endoderm. ये दो मेजर सिग्नलिंग सेंटर है, यही पूछता है मोटा मोटा। और डेप्थ में जाओगे, ए बी आपको दिखा, ए बी कहाँ दिख रहा है, ये देखो ए बी, ये ए बी है ना, और आर्गनाइजर होगा, ठीक है ना, आर्गनाइजर ये सारे सेंटर में होंगे। यहाँ भी देखो ए बी है ना, ए बी ही से क्या निकल रहा है, प्रिजम्प्टिव न्यूरल एक्टोडर्म, एक्टोडर्म है ना, प्रीकॉर्डल मेसोडर्म, ये सारा देखो, एमनियन ये है लेयर, एलेंट्रोइस, एमनियोटिक कैविटी, पिरीमिटिव स्टिक, पिरीमिटिव स्टिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, एंडोडर्म, प्रीकॉर्डल मेसोडर्म एंड नोड, ठीक है, ठीक है बेटा। चलो इसमें कुछ खास नहीं है, मैंने बता दिया आपको, दो मेजर चीजें हैं वो है ऑर्गेनाइजर एंड देन ए बी ई। ओके, सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ नोड, नोड रिस्पॉन्सिबल फॉर क्रिएशन ऑफ ऑल द बॉडी, क्रिएशन ऑफ ऑल द बॉडी, एंड दीज टू सिग्नलिंग सेंटर वर्क टुगेदर टू फॉर्म फोर ब्रेन। फोर ब्रेन तभी बनेगा जब ये साथ में काम करेंगे, व्हाट इज साथ में, ऑर्गेनाइजर एंड ए बी, ऑर्गेनाइजर प्लस ए बी साथ में काम करेंगे, देन दे विल फॉर्म फोर ब्रेन, ठीक है। व्हाट इज द नोड, नोड का फॉर्म क्या है, ऑल बॉडी पार्ट दे आर रिलेटेड टू फॉर्मेशन ऑफ ऑल बॉडी पार्ट, सो बोथ माउस नोड एंड एंटीरियर विसरल या ए बी एक्सप्रेस मेनी ऑफ द जीन नोन टू बी एक्सप्रेस इन द चीक एंड फ्रॉग ऑर्गेनाइजर टिश्यू। तो ये नोड ही क्या निकालता है, ऑर्गेनाइजर, ऑर्गेनाइजर हार्मोन, ऑर्गेनाइजर हार्मोन्स। आज इंटरनेट का प्रॉब्लम है क्या कि ज्यादा टाइम हो गया, अभी ठीक तो है, अभी तो ज्यादा टाइम हुआ नहीं। चलो तो नोड के बारे में नोट कर लिया बेटा, ये इंपॉर्टेंट है, ये लाइन ऑर्गेनाइजर प्लस ए बी फोर ब्रेन, नोट के लिए भी पंची, नोड ऑल बॉडी पार्ट एंड नोट से निकलेंगे जितने भी ऑर्गेनाइजर हार्मोन्स हैं, ठीक है, क्लियर। और कुछ जीन भी एक्टिवेट होते हैं नोड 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 में, कौन कौन से ऑर्गेनाइजर हैं, फॉर एग्जाम्पल देर इज ए कॉर्डिन एंड नॉगिन, इसकी बात हुई थी ना, याद है आपको, दीज आर द टू ऑर्गेनाइजर दैट इज रिलीज फ्रॉम द नोड, ठीक है, नोड। ओके, तो अब एंडोडर्म, एंडोडर्म में ये क्या करेंगे, अगर एंडोडर्म में ये है, एंडोडर्म में बने, एंडोडर्म बनेगा, और अगर ए बी ई एक्सप्रेस होता है, अगर ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजर एक्सप्रेस होंगे तो दे विल फॉर्म एंडोडर्म, एंड इफ ए बी इज एक्सप्रेस दे आर गोइंग टू सिक्रीट ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर कौन कौन से हैं, दैट इज एक्टिवेटिंग द कंप्लीट बॉडी फॉर्मेशन, नोट कर लो, ये हैं एच ई एस एक्स वन, मैं चाहता हूँ ना कंप्लीट हो जाए, ओ टी एक्स टू, बिना कंप्लीट की छोड़ने का मतलब नेक्स्ट जो फिर पीछे हो जाए, लिन वन, इसके ऊपर सी एस आर ने क्वेश्चन पूछा हुआ है, लिन वन, व्हाट इज द रोल ऑफ लिन वन, ठीक है, आपने देखा लिन वन, नोट करो, जो वेरी इंपॉर्टेंट बोलता हूँ नोट करो, इंपॉर्टेंट बोलता हूँ नोट करो, ठीक है, क्योंकि कुछ भी सी एस आर पूछ सकता है ना, दिस इज नॉट है ना गारंटी कि क्या नहीं पूछेगा या क्या पूछेगा। तो अभी ये क्लियर हो गया, ऑर्गेनाइजर, ऑर्गेनाइजर प्लस ए बी फोर ब्रेन, ठीक है बेटा, देन नोड ऑल बॉडी पार्ट, ठीक है, ऑर्गेनाइजर इज गोइंग टू फॉर्म द एंडोडर्म, ए बी फॉर्म द ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, इसके बाद चलो कल